नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको MS वर्ड में टाइपिंग करना सिखाऊंगी। इसमें सबसे पहले आपको Windows+R दबाना है, फिर उस पर बिन वर्ड टाइप करें और एंटर पर क्लिक करें। जैसे ही आप एंटर पर क्लिक करेंगे आप बिन वर्ड ओपन हो जाएगा। बिन वर्ड ओपन होने के बाद ऊपर लैंग्वेज होम पेज पे जाके लैंग्वेज का ऑप्शन दिया है, जिस पे आपको माउस से क्लिक करना है। जैसे ही आप माउस से क्लिक करेंगे उसमें सारी लैंग्वेज आ जाएंगी, जिसमें आपको मंगल जो दी रखी है उसी के ऊपर कैलिबरी है, देवनागरी लिपि, उससे आपको हिंदी टाइप करना है। इससे आपकी हिंदी टाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। उसी के ऊपर कैलिबरी दी रखी है, उससे इंग्लिश टाइपिंग कंप्लीट होती है। उसी के साइड में आपको एक साइज़ का ऑप्शन दिया है, जिससे आप साइज़ छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं हिंदी इंग्लिश टाइपिंग का। और आप इसी प्रकार हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग किसी भी अखबार या न्यूज़पेपर या किसी भी बुक से टाइपिंग कर सकते हैं। ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए